हेलो दोस्तों, ऑल होम सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। आज हम आपको फिक्सल एलईडी होर्डिंग बोर्ड रिपेयर कैसे करते हैं और इसे कैसे फिटिंग करते हैं हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो में आप जानेंगे समझेंगे कि इसे रिपेयर कैसे करते हैं, इसे फिटिंग किस तरीके से करते हैं और इसमें क्या क्या मटेरियल्स लगा होता है, इसके कनेक्शन कैसे होते हैं। इस वीडियो में यह सब कुछ हम आपको दिखाएंगे। इस वीडियो में हम आपको यह भी बताएंगे एलईडी और फिक्सल लाइट क्या होती है। तो दोस्तों, बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। पास ही घंटी वाले बटन को भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। तो आइए दोस्तों, अब हम इस बोर्ड को कैसे खोलते हैं और इसे किस तरीके से निकालते हैं, इसे हम आपको दिखा रहे हैं। दोस्तों, हमने इसमें पहले से ही स्क्रू वगैरह खोल दिए थे। इसमें एक एक अक्षर में एक एक दो दो स्क्रू ही लगे होते हैं। यह बड़ी आसानी से निकल जाते हैं सारे अक्षर। ध्यान रखिए दोस्तों, यह अक्षर बहुत नाजुक होते हैं। इनको बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता आपको निकालना है और इन्हें व्यवस्थित जगह पर रखना है। अगर ये थोड़े से भी ब्रेक हो जाएंगे तो हमें इन्हें फिर से बनवाना होगा। तो हमने यहाँ से सारे अक्षर निकाल दिए हैं। अब हम यहाँ पे एक एक एलईडी जो शॉर्ट हो चुकी है, पाइल्ड हो चुकी है, हम उसे निकालेंगे। तो एलईडी किस तरीके से होती है यह आपको दिख रही है और हम इसे किस तरीके से निकाल रहे हैं यह भी आपको दिख रही है। दोस्तों, यह इस पे चिपकी हुई है। हम इसे सभी को निकाल कर यहाँ पर दूसरी एलईडी फिटिंग करेंगे। यह सारी एलईडी ख़राब हो चुकी है। अब हम यहाँ पे एलईडी लगाएंगे। एलईडी किस तरीके से होती है यह आप दिख रहा है। अब हम इसमें नई एलईडी लगा रहे हैं। नई एलईडी के अंदर आपको पीछे रिवर्स टेप लगी होती है। अगर आपकी एलईडी में नहीं है तो आप इसमें रिवर्स टेप लगाकर भी लगा सकते हैं। अगर रिवर्स टेप से नहीं चिपकती है तो आप इसमें फास्ट एरो लाइट आता है, उसका उपयोग कर सकते हैं और यह एलईडी चिपका सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम फिक्सल एलईडी निकाल रहे हैं और इसे भी हम फिटिंग करेंगे। हम आपको दिखाएंगे फिक्सल एलईडी क्या होती है, यह क्या काम करती है। इस वीडियो में हम आपको सब कुछ दिखाएंगे। दोस्तों, हम धीरे धीरे सारी एलईडी जो शॉर्ट हो चुकी है, फाल्ट हो चुकी है, हम उस सभी एलईडियाँ को निकाल रहे हैं और फिर से दूसरी फिटिंग कर रहे हैं। दोस्तों, हमने यहाँ पे सारी एलईडी और फिक्सल एलईडी निकाल दी है और यहाँ पर नई एलईडी हमने लगा दी है। अब इनका कनेक्शन कैसे होता है हम आपको इसके बैक साइड ले जाते हैं और कनेक्शन कैसे होता है हम इसमें आपको दिखाएंगे। दोस्तों, सभी एलईडी जिस तरीके से आपके अक्षर आते हैं उस तरीके से काट कर वायर निकाल कर इस तरीके से बैक साइड होल करके आपको निकालना है। और यहाँ पर डीसी इसका एक कनेक्टर है जो कि डीसी होता है, इसे हम यहाँ पे फिट करेंगे। इसमें सब कलर कोड डला होता है। कलर कोड के हिसाब से आपको इसमें कनेक्शन करना है। बहुत आसान होता है इसको कनेक्शन करना। यह फिक्सल लाइट का कनेक्टर है। यह सिर्फ
डीसी कनेक्टर ही होता है। इसमें 12 वाट का सप्लाई दिया जाता है, उससे इसे हम चलाते हैं। अब हम आपको फिक्सल लाइट का कनेक्शन कर दिया है। अब हम आपको 12 वाट कनेक्टर के यहाँ पर ले जा रहे हैं। इसे कैसे कनेक्शन करते हैं, माइनस प्लस से कनेक्शन होता है। यह 12 वाट का कनेक्टर एसी से डीसी करंट बनाता है और हमारे डीसी करंट सप्लाई करंट में देता है। तो दोस्तों, हम आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं कि यह कैसे कनेक्शन होता है और इसे कहाँ पे लगाया जाता है। तो दोस्तों, हमारी फिक्सल एलईडी और एलईडी यहाँ पर चालू हो चुकी है और इसे हम कैसे कनेक्शन करते हैं आप हमारे इस डायग्राम में देख सकते हैं। यह कैसे कनेक्शन होता है, 12 वाट से डीसी करंट कैसे बनता है। अब हमने यहाँ पर इस बोर्ड की पूरी वायरिंग कंप्लीट कर दी है। अब हम इसको आपको एक बार चालू करके बताएंगे। यह एलईडी फिटिंग होने पर किस तरीके से लगती है, इसमें आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर फिक्सल लाइट और एलईडी लाइट दोनों लगी है। फिक्सल लाइट में यह होता है कि इसमें आप जैसा चाहे वैसा कलर सेट करते हैं और मल्टी कलर यह फिक्सल लाइट देती है। बाकी आप वाइट कलर में देख रहे हो, यहाँ पर एलईडी लाइटें लगी हुई है। यह किस तरीके से होती है, इसमें 5.5 का दाना लगा होता है और यह सभी एलईडी और फिक्सल लाइट कहलाती है। दोस्तों, हमने यहाँ पे इस बोर्ड को चालू कर दिया है और अब हम इसे फिटिंग कर रहे हैं। आप देख लीजिए हम इसे किस तरीके से फिटिंग कर रहे हैं। फिटिंग करना भी बहुत आसान होता है। सिर्फ एक एक दो दो स्क्रू ही इसमें होते हैं। हमारे कुछ इलेक्ट्रिशियनों का कहना था कि फिक्सल एलईडी बॉक्स बोर्ड को किस तरीके से रिपेयर करते हैं और किस तरीके से फिटिंग करते हैं, हमें एक वीडियो बनाकर बताइए। तो हम यहाँ पर आप ही के लिए यह वीडियो बनाई है और इस वीडियो में हमने आपको दिखाया है कि यह किस तरीके से फिटिंग होता है और यह फिटिंग होने पर और चालू होने पर कैसा लगता है। दोस्तों, यह हमारा पूरा फिक्सल एलईडी होर्डिंग बोर्ड कंप्लीट हो चुका है। यह चालू होने पर कैसा लगता है आप इसे देख ही रहे होंगे। दोस्तों, इस तरीके की ही हम वीडियो बनाते रहते हैं। जो हर यूट्यूबर ऐसी वीडियो नहीं बनाता है, हम आप ही के लिए ऐसी वीडियो बनाते रहते हैं। और भी हमारी बहुत सारी वीडियो है, जैसे कि प्रोफाइल लाइट कैसे फिट करते हैं, गीज़र कैसे फिट करते हैं, वाटर हीटर कैसे फिटिंग करते हैं, अगर चिमनी में चूहा गिलहरी मर जाती है तो उसे कैसे सर्विस करते हैं। इस तरीके की हम बहुत सारी वीडियो बनाते रहते हैं। आप हमारी वीडियो देखिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब भी करिए। तो दोस्तों, यह बोर्ड कितना सुंदर दिख रहा है। आंसू आर्ट वर्ड फ्लेक्स प्रिंटिंग। अगर आपको इनके नंबर चाहिए तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनके नंबर मिल जाएंगे। और यह वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। पास ही घंटी वाला बटन भी दबा दीजिए ताकि आने वाली हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं हम किसी नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।